सभी दर्शक बंधुओं का एक बार फिर स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल आयुर्वेद स्टेशन पर। दोस्तों अभी आप सभी देख रहे होंगे बरसात का मौसम लगभग ख़त्म होने वाला है और बरसात के मौसम के ख़त्म होने के साथ ही ठंड का मौसम शुरू होने वाला है। तो इसी दौरान बहुत से भाई बहनों को सर्दी जुकाम होना, छींके आना, नाक का बहना ऐसी समस्याएं शुरू हो चुकी है। मुझे भी दोस्तों पिछले कुछ दिनों से कुएँ में नहाने की वजह से सर्दी जुकाम हो गया था, नाक बहना शुरू हो गया था। तो मात्र 2 दिन में ही इस टेबलेट को यूज़ करके मैंने उसे पूरी तरीके से ठीक कर लिया है। तो दोस्तों आपके सामने है पतंजलि की दिव्य लक्ष्मी विलास नारदी। अब दोस्तों इसको कैसे उपयोग में लेना है, कितनी मात्रा में लेना है और कब लेना है, ये सारी जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूं, जिससे कि आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। सबसे पहले से कुछ कंपोजिशन की बात करें तो इसमें अभ्रक, भस्म, गंधका शुद्ध, कर्पूरा और उसके बाद जलित कोसा, ऐसी कुछ आयुर्वेदिक औषधियाँ हैं जो सर्दी जुकाम में बहुत ज़्यादा बेनिफिट देती है। अब दोस्तों इसको उपयोग में लेते समय आपको कितनी मात्रा लेनी है आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा। आपको अगर आपको सर्दी जुकाम हो चुका है तो आप 2-2 गोली सुबह शाम खाना खाने से पहले गुनगुने पानी से अवश्य लेवें। अगर आप पानी से गोली नहीं ले सकते तो इसको पाउडर करके उसमें शहद मिला करके आप उसको चाट भी सकते हैं, यानी कि गुनगुने पानी या शहद के साथ सुबह शाम खाली पेट 2-2 गोली यदि आप इसके उपयोग में लेंगे तो आपको बहुत जल्द बेनिफिट इसमें मिलने वाला है। अगर आप प्रिकॉशन के तौर पे इस गोली को लेना चाहते हैं तो मात्र आप एक गोली सुबह शाम खाना खाने से पहले गुनगुने पानी से ले सकते हैं। इसके बेनिफिट भी आप देख ही सकते हैं, इस पर लिखे हुए यूज़ में कासा, पिनासा और यक्ष्मा, यानी कि सर्दी जुकाम का होना, नाक का बहना या बार बार छींके आना। अगर दोस्तों अगर बात करें इसकी MRP की और इसकी क्वांटिटी की तो मात्र दोस्तों आपको 70 रुपये में पतंजलि की दिव्य लक्ष्मी नारदी 80 टेबलेट मिलती है, यानी कि एलोपैथिक जो आप गोली लाते हैं उससे भी सस्ती आपको ये पड़ने वाली है। दोस्तों अगर सावधानियों की बात करें तो जो छोटे बच्चे हैं और गर्भवती महिलाएं वो एक बार इसका पतंजलि वैद्य से परामर्श कर इसे उपयोग करेंगे तो उनको पूरा लाभ मिलेगा। दोस्तों आज की वीडियो की जानकारी आपको कैसे लगी या मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो आपको पसंद आए वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। ओम।